एक नन्ही सी परी है, घर को सबसे प्यारी। उसका नाम है लक्ष्मी, मुस्कान उसकी न्यारी। एक नन्ही सी परी है, घर की सबसे प्यारी। उसका नाम है लक्ष्मी, मुस्कान उसकी न्यारी। छोटे छोटे हाथ है उसके, छोटे छोटे उंगलियां। चलती है तो लगता जैसे बजती हो घंटियां। छोटे छोटे हाथ हैं उसके, छोटी छोटी उंगलियां। चलती है तो लगता जैसे बजती हो घंटियां। बेबी लक्ष्मी सबकी आंखों का तारा। घर में आई खुशियाँ लेकर जैसे चमकता सितारा। बेबी लक्ष्मी सबकी आंखों का तारा। घर में आई खुशियाँ लेकर जैसे चमकता सितारा। जब वो हंसती खिलखिलाकर मन भी हंसने लगता है। उसकी मीठी बोली सुनकर दिल भी खिलने लगता है। जब वो हंसती खिलखिलाकर मन भी हंसने लगता है। उसकी मीठी बोली सुनकर दिल भी खिलने लगता है। बेबी लक्ष्मी प्यारी प्यारी सी गुड़िया। उसके आने से घर में खुशियों की आई झोली भरिया। बेबी लक्ष्मी प्यारी प्यारी सी गुड़िया। उसके आने से घर में खुशियों की आई झोली भरिया। सुबह उठे तो सूरज बोले, कहाँ है मेरी दोस्त। पंछी गाकर पूछे उससे, आज कहाँ है पोस्ट। सुबह उठे तो सूरज बोले, कहाँ है मेरी दोस्त। पंछी गाकर पूछे उससे, आज कहाँ है पोस्ट। चिड़िया बोले, चू चू करके आओ खेले साथ। तितली कहे, रंगों वाली दुनिया चलो दिखाऊं आज। चिड़िया बोले, चू चू करके आओ खेले साथ। तितली कहे, रंगों वाली दुनिया चलो दिखाऊं आज। बेबी लक्ष्मी हंसकर बोले, मैं तो अभी नन्ही हूँ, लेकिन उसकी आंखों में सपनों की दुनिया गहरी है। बेबी लक्ष्मी हंसकर बोले, मैं तो अभी नन्ही हूँ, लेकिन उसकी आंखों में सपने की दुनिया गहरी है। बेबी लक्ष्मी सबकी प्यारी रानी। माँ की आंखों का सपना, पापा की मुस्कानी। बेबी लक्ष्मी सबकी प्यारी रानी। माँ की आंखों का सपना, पापा की मुस्कानी। माँ जब उसको गोद में लेकर धीरे धीरे झुलाती है, लोरी गाकर मीठी मीठी नींद उसे सुलाती है। माँ जब उसको गोद में लेकर धीरे धीरे झुलाती है, लोरी गाकर मीठी मीठी नींद उसे सुलाती है। सो जाओ मेरी नन्ही परी, आंखों की चमक तू, मेरे दिल की धड़कन तू है, मेरी हर खुशी तू। सो जा मेरी नन्ही परी, आंखों की चमक तू, मेरे दिल की धड़कन तू है, मेरी हर खुशी तू। बेबी लक्ष्मी सबसे प्यारी है तू, तुम सा कोई प्यारा ना होगा, सबकी रानी है तू। बेबी लक्ष्मी नींद में मुस्काती है, लगता है जैसे सपनों में परियों से मिल आती है। बेबी लक्ष्मी नींद में मुस्काती है, लगता है जैसे सपनों में परियों से मिलाती है। कभी कभी तो ऐसा होता है कि नींद में वो कुछ बोलने लगती है, कभी सोई रहती है, कभी ऐसा लगता है कि वो जग रही है। समझना मुश्किल होता है कि क्या वो सो रही है या जग रही है। कभी ताली बजाती है, कभी खिलौने से खेलती है, कभी कभी तो छोटी छोटी
बातों पर ही हंस देती है। कभी ताली बजाती है, कभी खिलौने से खेलती है, कभी कभी तो छोटी छोटी बातों पर ही हंस देती है। उसकी हंसी की आवाज जैसे मीठा गाना, जिसे सुनकर हर दिल चाहे बस उसको ही पाना। उसकी हंसी की आवाज जैसे मीठा गाना, जिसे सुनकर हर दिल चाहे बस उसको ही पाना। बेबी लक्ष्मी नन्ही सी मुस्कान, उसकी खुशबू से महके पूरा घर आंगन। बेबी लक्ष्मी नन्ही सी मुस्कान, उसकी खुशबू से महके पूरा घर द्वार। धीरे धीरे बढ़ेगी वह, सीखेगी हर बात। धीरे धीरे बढ़ेगी वह, सीखेगी हर बात। चलना दौड़ना हंसना गाना सब होगा उसके साथ। धीरे धीरे बढ़ेगी वह, सीखेगी हर बात। चलना दौड़ना हंसना गाना सब होगा उसके साथ। कितना सुंदर वो पल होगा जिसका है इंतजार। मेरी बेटी एक दिन बनेगी सपनों का संसार, जिसमें मुझको गर्व होगा कि मैं इसकी हूँ माँ। इतना नाम रोशन करेगी, मुझे होगा उस पे अभिमान। बेबी लक्ष्मी मेरी हो तुम जान, सबसे प्यारी राज दुलारी, तुम सा कोई यहाँ क्या। तुमको पाके हर सब कुछ पाया और न कुछ चाहिए। तुमने हमको जीने का मकसद दे दा और क्या चाहिए। एक नन्ही सी परी है घर को सबसे प्यारी, उसका नाम है लक्ष्मी, मुस्कान उसकी न्यारी। एक नन्ही सी परी है घर की सबसे प्यारी, उसका नाम है लक्ष्मी, मुस्कान उसकी न्यारी। छोटे छोटे हाथ है उसके, छोटे छोटे उंगलियां, चलती है तो लगता जैसे बजती हो घंटियां। छोटे छोटे हाथ हैं उसके, छोटी छोटी उंगलियां, चलती है तो लगता जैसे बजती हो घंटियां। बेबी लक्ष्मी सबकी आंखों का तारा, घर में आई खुशियां लेकर जैसे चमकता सितारा। बेबी लक्ष्मी सबकी आंखों का तारा, घर में आई खुशियां लेकर जैसे चमकता सितारा। जब वो हंसती खिलखिलाकर मन भी हंसने लगता है, उसकी मीठी बोली सुनकर दिल भी खिलने लगता है। जब वो हंसती खिलखिलाकर मन भी हंसने लगता है, उसकी मीठी बोली सुनकर दिल भी खिलने लगता है। बेबी लक्ष्मी प्यारी प्यारी सी गुड़िया, उसके आने से घर में खुशियों की आई झोली भरिया। बेबी लक्ष्मी प्यारी प्यारी सी गुड़िया, उसके आने से घर में खुशियों की आई झोली भरिया। सुबह उठे तो सूरज बोले कहाँ है मेरी दोस्त, पंछी गाकर पूछे उससे आज कहाँ है पोस्ट। सुबह उठे तो सूरज बोले कहाँ है मेरी दोस्त, पंछी गाकर पूछे उससे आज कहाँ है पोस्ट। चिड़िया बोले चू चू करके आओ खेले साथ, तितली कहे रंगों वाली दुनिया चलो दिखाऊं आज। चिड़िया बोले चू चू करके आओ खेले साथ, तितली कहे रंगों वाली दुनिया चलो दिखाऊं आज। बेबी लक्ष्मी हंसकर बोले मैं तो अभी नन्ही हूँ, लेकिन उसकी आंखों में
सपनों की दुनिया गहरी है। बेबी लक्ष्मी हंसकर बोले, मैं तो अभी नन्ही हूँ, लेकिन उसकी आंखों में सपने की दुनिया गहरी है। बेबी लक्ष्मी सबकी प्यारी रानी, माँ की आंखों का सपना, पापा की मुस्कानी। बेबी लक्ष्मी सबकी प्यारी रानी, माँ की आंखों का सपना, पापा की मुस्कानी। माँ जब उसको गोद में लेकर धीरे धीरे झुलाती है, लोरी गाकर मीठी मीठी नींद उसे सुलाती है। माँ जब उसको गोद में लेकर धीरे धीरे झुलाती है, लोरी गाकर मीठी मीठी नींद उसे सुलाती है। सो जाओ मेरी नन्ही परी, आंखों की चमक तू, मेरे दिल की धड़कन तू है, मेरी हर खुशी तू। सो जा मेरी नन्ही परी, आंखों की चमक तू, मेरे दिल की धड़कन तू है, मेरी हर खुशी तू। बेबी लक्ष्मी सबसे प्यारी है तू, तुम सा कोई प्यारा ना होगा, सबकी रानी है तू। बेबी लक्ष्मी नींद में मुस्काती है, लगता है जैसे सपनों में परियों से मिल आती है। बेबी लक्ष्मी नींद में मुस्काती है, लगता है जैसे सपनों में परियों से मिलाती है। कभी कभी तो ऐसा होता है कि नींद में वो कुछ बोलने लगती है, कभी सोई रहती है, कभी ऐसा लगता है कि वो जग रही है। समझना मुश्किल होता है कि क्या वो सो रही है या जग रही है। कभी ताली बजाती है, कभी खिलौने से खेलती है, कभी कभी तो छोटी छोटी बातों पर ही हंस देती है। कभी ताली बजाती है, कभी खिलौने से खेलती है, कभी कभी तो छोटी छोटी बातों पर ही हंस देती है। उसकी हंसी की आवाज जैसे मीठा गाना, जिसे सुनकर हर दिल चाहे बस उसको ही पाना। उसकी हंसी की आवाज जैसे मीठा गाना, जिसे सुनकर हर दिल चाहे बस उसको ही पाना। बेबी लक्ष्मी नन्ही सी मुस्कान, उसकी खुशबू से महके पूरा घर आंगन। बेबी लक्ष्मी नन्ही सी मुस्कान, उसकी खुशबू से महके पूरा घर द्वार। धीरे धीरे बढ़ेगी वह, सीखेगी हर बात, धीरे धीरे बढ़ेगी वह, सीखेगी हर बात। चलना दौड़ना हंसना गाना सब होगा उसके साथ। धीरे धीरे बढ़ेगी वह, सीखेगी हर बात। चलना दौड़ना हंसना गाना सब होगा उसके साथ। कितना सुंदर वो पल होगा जिसका है इंतजार। मेरी बेटी एक दिन बनेगी सपनों का संसार, जिसमें मुझको गर्व होगा कि मैं इसकी हूँ माँ। इतना नाम रोशन करेगी, मुझे होगा उस पे अभिमान। बेबी लक्ष्मी मेरी हो तुम जान, सबसे प्यारी राज दुलारी, तुम सा कोई यहाँ क्या। तुमको पाके हर सब कुछ पाया और न कुछ चाहिए, तुमने हमको जीने का मकसद दे दा और क्या चाहिए। एक नन्ही सी परी है घर को सबसे प्यारी, उसका नाम है लक्ष्मी, मुस्कान उसकी न्यारी। एक नन्ही सी परी है घर की सबसे प्यारी, उसका नाम है लक्ष्मी, मुस्कान उसकी न्यारी। छोटे छोटे हाथ है उसके, छोटे छोटे उंगलियां, चलती है तो लगता जैसे बजती हो घंटियां।
छोटे छोटे हाथ हैं उसके, छोटी छोटी उंगलियां, चलती है तो लगता जैसे बजती हो घंटियां। बेबी लक्ष्मी सबकी आंखों का तारा, घर में आई खुशियां लेकर जैसे चमकता सितारा। बेबी लक्ष्मी सबकी आंखों का तारा, घर में आई खुशियां लेकर जैसे चमकता सितारा। जब वो हंसती खिलखिलाकर मन भी हंसने लगता है, उसकी मीठी बोली सुनकर दिल भी खिलने लगता है। जब वो हंसती खिलखिलाकर मन भी हंसने लगता है, उसकी मीठी बोली सुनकर दिल भी खिलने लगता है। बेबी लक्ष्मी प्यारी प्यारी सी गुड़िया, उसके आने से घर में खुशियों की आई झोली भरिया। बेबी लक्ष्मी प्यारी प्यारी सी गुड़िया, उसके आने से घर में खुशियों की आई झोली भरिया। सुबह उठे तो सूरज बोले कहाँ है मेरी दोस्त, पंछी गाकर पूछे उससे आज कहाँ है पोस्ट। सुबह उठे तो सूरज बोले कहाँ है मेरी दोस्त, पंछी गाकर पूछे उससे आज कहाँ है पोस्ट। चिड़िया बोले चू चू करके आओ खेले साथ, तितली कहे रंगों वाली दुनिया चलो दिखाऊं आज। चिड़िया बोले चू चू करके आओ खेले साथ, तितली कहे रंगों वाली दुनिया चलो दिखाऊं आज। बेबी लक्ष्मी हंसकर बोले मैं तो अभी नन्ही हूँ, लेकिन उसकी आंखों में सपनों की दुनिया गहरी है। बेबी लक्ष्मी हंसकर बोले मैं तो अभी नन्ही हूँ, लेकिन उसकी आंखों में सपने की दुनिया गहरी है। बेबी लक्ष्मी सबकी प्यारी रानी, माँ की आंखों का सपना पापा की मुस्कानी। बेबी लक्ष्मी सबकी प्यारी रानी, माँ की आंखों का सपना पापा की मुस्कानी। माँ जब उसको गोद में लेकर धीरे धीरे झुलाती है, लोरी गाकर मीठी मीठी नींद उसे सुलाती है। माँ जब उसको गोद में लेकर धीरे धीरे झुलाती है, लोरी गाकर मीठी मीठी नींद उसे सुलाती है। सो जाओ मेरी नन्ही परी आंखों की चमक तू, मेरे दिल की धड़कन तू है मेरी हर खुशी तू। सो जा मेरी नन्ही परी आंखों की चमक तू, मेरे दिल की धड़कन तू है मेरी हर खुशी तू। बेबी लक्ष्मी सबसे प्यारी है तू, तुम सा कोई प्यारा ना होगा सबकी रानी है तू। बेबी लक्ष्मी नींद में मुस्काती है, लगता है जैसे सपनों में परियों से मिल आती है। बेबी लक्ष्मी नींद में मुस्काती है, लगता है जैसे सपनों में परियों से मिलाती है। कभी कभी तो ऐसा होता है कि नींद में वो कुछ बोलने लगती है, कभी सोई रहती है, कभी ऐसा लगता है कि वो जग रही है। समझना मुश्किल होता है कि क्या वो सो रही है या जग रही है। कभी ताली बजाती है, कभी खिलौने से खेलती है, कभी कभी तो छोटी छोटी बातों पर ही हंस देती है। कभी ताली बजाती है, कभी खिलौने से खेलती है, कभी कभी तो छोटी छोटी बातों पर ही हंस देती है। उसकी हंसी की आवाज जैसे मीठा गाना, जिसे सुनकर हर दिल चाहे बस उसको ही पाना। उसकी हंसी की आवाज जैसे मीठा गाना,
जिसे सुनकर हर दिल चाहे बस उसको ही पाना। बेबी लक्ष्मी नन्ही सी मुस्कान, उसकी खुशबू से महके पूरा घर आंगन। बेबी लक्ष्मी नन्ही सी मुस्कान, उसकी खुशबू से महके पूरा घर द्वार। धीरे धीरे बढ़ेगी वह, सीखेगी हर बात। धीरे धीरे बढ़ेगी वह, सीखेगी हर बात। चलना दौड़ना हंसना गाना सब होगा उसके साथ। धीरे धीरे बढ़ेगी वह, सीखेगी हर बात। चलना दौड़ना हंसना गाना सब होगा उसके साथ। कितना सुंदर वो पल होगा जिसका है इंतजार। मेरी बेटी एक दिन बनेगी सपनों का संसार, जिसमें मुझको गर्व होगा कि मैं इसकी हूँ माँ। इतना नाम रोशन करेगी, मुझे होगा उस पे अभिमान। बेबी लक्ष्मी मेरी हो तुम जान, सबसे प्यारी राज दुलारी, तुम सा कोई यहाँ क्या। तुमको पाके हर सब कुछ पाया और न कुछ चाहिए। तुमने हमको जीने का मकसद दे दा और क्या चाहिए। एक नन्ही सी परी है घर को सबसे प्यारी, उसका नाम है लक्ष्मी, मुस्कान उसकी न्यारी। एक नन्ही सी परी है घर की सबसे प्यारी, उसका नाम है लक्ष्मी, मुस्कान उसकी न्यारी। छोटे छोटे हाथ है उसके, छोटे छोटे उंगलियां, चलती है तो लगता जैसे बजती हो घंटियां। छोटे छोटे हाथ है उसके, छोटी छोटी उंगलियां, चलती है तो लगता जैसे बजती हो घंटियां। बेबी लक्ष्मी सबकी आंखों का तारा, घर में आई खुशियां लेकर जैसे चमकता सितारा। बेबी लक्ष्मी सबकी आंखों का तारा, घर में आई खुशियां लेकर जैसे चमकता सितारा। जब वो हंसती खिलखिलाकर मन भी हंसने लगता है, उसकी मीठी बोली सुनकर दिल भी खिलने लगता है। जब वो हंसती खिलखिलाकर मन भी हंसने लगता है, उसकी मीठी बोली सुनकर दिल भी खिलने लगता है। बेबी लक्ष्मी प्यारी प्यारी सी गुड़िया, उसके आने से घर में खुशियों की आई झोली भरिया। बेबी लक्ष्मी प्यारी प्यारी सी गुड़िया, उसके आने से घर में खुशियों की आई झोली भरिया। सुबह उठे तो सूरज बोले कहाँ है मेरी दोस्त, पंछी गाकर पूछे उससे आज कहाँ है पोस्ट। सुबह उठे तो सूरज बोले कहाँ है मेरी दोस्त, पंछी गाकर पूछे उससे आज कहाँ है पोस्ट। चिड़िया बोले चू चू करके आओ खेले साथ, तितली कहे रंगों वाली दुनिया चलो दिखाऊं आज। चिड़िया बोले चू चू करके आओ खेले साथ, तितली कहे रंगों वाली दुनिया चलो दिखाऊं आज। बेबी लक्ष्मी हंसकर बोले मैं तो अभी नन्ही हूँ, लेकिन उसकी आंखों में सपनों की दुनिया गहरी है। बेबी लक्ष्मी हंसकर बोले मैं तो अभी नन्ही हूँ, लेकिन उसकी आंखों में सपने की दुनिया गहरी है। बेबी लक्ष्मी सबकी प्यारी रानी, माँ की आंखों का सपना पापा की मुस्कानी। बेबी लक्ष्मी सबकी प्यारी रानी,
माँ की आंखों का सपना, पापा की मुस्कानी। माँ जब उसको गोद में लेकर धीरे धीरे झुलाती है, लोरी गाकर मीठी मीठी नींद उसे सुलाती है। माँ जब उसको गोद में लेकर धीरे धीरे झुलाती है, लोरी गाकर मीठी मीठी नींद उसे सुलाती है। सो जाओ मेरी नन्ही परी, आंखों की चमक तू, मेरे दिल की धड़कन तू है, मेरी हर खुशी तू। सो जा मेरी नन्ही परी, आंखों की चमक तू, मेरे दिल की धड़कन तू है, मेरी हर खुशी तू। बेबी लक्ष्मी सबसे प्यारी है तू, तुम सा कोई प्यारा ना होगा, सबकी रानी है तू। बेबी लक्ष्मी नींद में मुस्काती है, लगता है जैसे सपनों में परियों से मिल आती है। बेबी लक्ष्मी नींद में मुस्काती है, लगता है जैसे सपनों में परियों से मिलाती है। कभी कभी तो ऐसा होता है कि नींद में वो कुछ बोलने लगती है, कभी सोई रहती है, कभी ऐसा लगता है कि वो जग रही है। समझना मुश्किल होता है कि क्या वो सो रही है या जग रही है। कभी ताली बजाती है, कभी खिलौने से खेलती है, कभी कभी तो छोटी छोटी बातों पर ही हंस देती है। कभी ताली बजाती है, कभी खिलौने से खेलती है, कभी कभी तो छोटी छोटी बातों पर ही हंस देती है। उसकी हंसी की आवाज जैसे मीठा गाना, जिसे सुनकर हर दिल चाहे बस उसको ही पाना। उसकी हंसी की आवाज जैसे मीठा गाना, जिसे सुनकर हर दिल चाहे बस उसको ही पाना। बेबी लक्ष्मी नन्ही सी मुस्कान, उसकी खुशबू से महके पूरा घर आंगन। बेबी लक्ष्मी नन्ही सी मुस्कान, उसकी खुशबू से महके पूरा घर द्वार। धीरे धीरे बढ़ेगी वह, सीखेगी हर बात, धीरे धीरे बढ़ेगी वह, सीखेगी हर बात। चलना दौड़ना हंसना गाना सब होगा उसके साथ। धीरे धीरे बढ़ेगी वह, सीखेगी हर बात, चलना दौड़ना हंसना गाना सब होगा उसके साथ। कितना सुंदर वो पल होगा जिसका है इंतजार, मेरी बेटी एक दिन बनेगी सपनों का संसार, जिसमें मुझको गर्व होगा कि मैं इसकी हूँ माँ। इतना नाम रोशन करेगी, मुझे होगा उस पे अभिमान। बेबी लक्ष्मी मेरी हो तुम जान, सबसे प्यारी राज दुलारी, तुम सा कोई यहाँ क्या। तुमको पाके हर सब कुछ पाया और न कुछ चाहिए, तुमने हमको जीने का मकसद दे दा और क्या चाहिए। एक नन्ही सी परी है घर को सबसे प्यारी, उसका नाम है लक्ष्मी, मुस्कान उसकी न्यारी। एक नन्ही सी परी है घर की सबसे प्यारी, उसका नाम है लक्ष्मी, मुस्कान उसकी न्यारी। छोटे छोटे हाथ है उसके, छोटे छोटे उंगलियां, चलती है तो लगता जैसे बजती हो घंटियां। छोटे छोटे हाथ है उसके, छोटी छोटी उंगलियां, चलती है तो लगता जैसे बजती हो घंटियां। बेबी लक्ष्मी सबकी आंखों का तारा, घर में आई खुशियां लेकर जैसे चमकता सितारा। बेबी लक्ष्मी
सबकी आंखों का तारा घर में आई खुशियाँ लेकर, जैसे चमकता सितारा। जब वो हंसती खिलखिलाकर मन भी हंसने लगता है, उसकी मीठी बोली सुनकर दिल भी खिलने लगता है। जब वो हंसती खिलखिलाकर मन भी हंसने लगता है, उसकी मीठी बोली सुनकर दिल भी खिलने लगता है। बेबी लक्ष्मी प्यारी प्यारी सी गुड़िया, उसके आने से घर में खुशियों की आई झोली भरिया। बेबी लक्ष्मी प्यारी प्यारी सी गुड़िया, उसके आने से घर में खुशियों की आई झोली भरिया। सुबह उठे तो सूरज बोले, कहाँ है मेरी दोस्त। पंछी गाकर पूछे उससे, आज कहाँ है पोस्ट। सुबह उठे तो सूरज बोले, कहाँ है मेरी दोस्त। पंछी गाकर पूछे उससे, आज कहाँ है पोस्ट। चिड़िया बोले, चू चू करके आओ खेले साथ। तितली कहे, रंगों वाली दुनिया चलो दिखाऊं आज। चिड़िया बोले, चू चू करके आओ खेले साथ। तितली कहे, रंगों वाली दुनिया चलो दिखाऊं आज। बेबी लक्ष्मी हंसकर बोले, मैं तो अभी नन्ही हूँ, लेकिन उसकी आंखों में सपनों की दुनिया गहरी है। बेबी लक्ष्मी हंसकर बोले, मैं तो अभी नन्ही हूँ, लेकिन उसकी आंखों में सपने की दुनिया गहरी है। बेबी लक्ष्मी सबकी प्यारी रानी, माँ की आंखों का सपना, पापा की मुस्कानी। बेबी लक्ष्मी सबकी प्यारी रानी, माँ की आंखों का सपना, पापा की मुस्कानी। माँ जब उसको गोद में लेकर धीरे धीरे झुलाती है, लोरी गाकर मीठी मीठी नींद उसे सुलाती है। माँ जब उसको गोद में लेकर धीरे धीरे झुलाती है, लोरी गाकर मीठी मीठी नींद उसे सुलाती है। सो जाओ मेरी नन्ही परी, आंखों की चमक तू, मेरे दिल की धड़कन तू है, मेरी हर खुशी तू। सो जा मेरी नन्ही परी, आंखों की चमक तू, मेरे दिल की धड़कन तू है, मेरी हर खुशी तू। बेबी लक्ष्मी सबसे प्यारी है तू, तुम सा कोई प्यारा ना होगा, सबकी रानी है तू। बेबी लक्ष्मी नींद में मुस्काती है, लगता है जैसे सपनों में परियों से मिल आती है। बेबी लक्ष्मी नींद में मुस्काती है, लगता है जैसे सपनों में परियों से मिलाती है। कभी कभी तो ऐसा होता है कि नींद में वो कुछ बोलने लगती है, कभी सोई रहती है, कभी ऐसा लगता है कि वो जग रही है। समझना मुश्किल होता है कि क्या वो सो रही है या जग रही है। कभी ताली बजाती है, कभी खिलौने से खेलती है, कभी कभी तो छोटी छोटी बातों पर ही हंस देती है। कभी ताली बजाती है, कभी खिलौने से खेलती है, कभी कभी तो छोटी छोटी बातों पर ही हंस देती है। उसकी हंसी की आवाज जैसे मीठा गाना, जिसे सुनकर हर दिल चाहे बस उसको ही पाना। उसकी हंसी की आवाज जैसे मीठा गाना, जिसे सुनकर हर दिल चाहे बस उसको ही पाना। बेबी लक्ष्मी नन्ही सी मुस्कान, उसकी खुशबू से महके पूरा घर आंगन। बेबी लक्ष्मी नन्ही सी मुस्कान, उसकी खुशबू से महके पूरा घर द्वार।
धीरे धीरे बढ़ेगी वह, सीखेगी हर बात। धीरे धीरे बढ़ेगी वह, सीखेगी हर बात। चलना दौड़ना हंसना गाना सब होगा उसके साथ। धीरे धीरे बढ़ेगी वह, सीखेगी हर बात। चलना दौड़ना हंसना गाना सब होगा उसके साथ। कितना सुंदर वो पल होगा जिसका है इंतजार। मेरी बेटी एक दिन बनेगी सपनों का संसार, जिसमें मुझको गर्व होगा कि मैं इसकी हूँ माँ। इतना नाम रोशन करेगी, मुझे होगा उस पे अभिमान। बेबी लक्ष्मी मेरी हो तुम जान। सबसे प्यारी राज दुलारी, तुम सा कोई यहाँ क्या। तुमको पाके हर सब कुछ पाया और न कुछ चाहिए। तुमने हमको जीने का मकसद दे दा और क्या चाहिए। एक नन्ही सी परी है घर को सबसे प्यारी, उसका नाम है लक्ष्मी, मुस्कान उसकी न्यारी। एक नन्ही सी परी है घर की सबसे प्यारी, उसका नाम है लक्ष्मी, मुस्कान उसकी न्यारी। छोटे छोटे हाथ है उसके, छोटे छोटे उंगलियां, चलती है तो लगता जैसे बजती हो घंटियां। छोटे छोटे हाथ है उसके, छोटी छोटी उंगलियां, चलती है तो लगता जैसे बजती हो घंटियां। बेबी लक्ष्मी सबकी आंखों का तारा, घर में आई खुशियां लेकर जैसे चमकता सितारा। बेबी लक्ष्मी सबकी आंखों का तारा, घर में आई खुशियां लेकर जैसे चमकता सितारा। जब वो हंसती खिलखिलाकर मन भी हंसने लगता है, उसकी मीठी बोली सुनकर दिल भी खिलने लगता है। जब वो हंसती खिलखिलाकर मन भी हंसने लगता है, उसकी मीठी बोली सुनकर दिल भी खिलने लगता है। बेबी लक्ष्मी प्यारी प्यारी सी गुड़िया, उसके आने से घर में खुशियों की आई झोली भरिया। बेबी लक्ष्मी प्यारी प्यारी सी गुड़िया, उसके आने से घर में खुशियों की आई झोली भरिया। सुबह उठे तो सूरज बोले कहाँ है मेरी दोस्त, पंछी गाकर पूछे उससे आज कहाँ है पोस्ट। सुबह उठे तो सूरज बोले कहाँ है मेरी दोस्त, पंछी गाकर पूछे उससे आज कहाँ है पोस्ट। चिड़िया बोले चू चू करके आओ खेले साथ, तितली कहे रंगों वाली दुनिया चलो दिखाऊं आज। चिड़िया बोले चू चू करके आओ खेले साथ, तितली कहे रंगों वाली दुनिया चलो दिखाऊं आज। बेबी लक्ष्मी हंसकर बोले मैं तो अभी नन्ही हूँ, लेकिन उसकी आंखों में सपनों की दुनिया गहरी है। बेबी लक्ष्मी हंसकर बोले मैं तो अभी नन्ही हूँ, लेकिन उसकी आंखों में सपने की दुनिया गहरी है। बेबी लक्ष्मी सबकी प्यारी रानी, माँ की आंखों का सपना पापा की मुस्कानी। बेबी लक्ष्मी सबकी प्यारी रानी, माँ की आंखों का सपना पापा की मुस्कानी। माँ जब उसको गोद में लेकर धीरे धीरे झुलाती है, लोरी गाकर मीठी मीठी नींद उसे सुलाती है। माँ जब उसको गोद में लेकर धीरे धीरे झुलाती है, लोरी गाकर मीठी मीठी नींद उसे सुलाती है। सो जाओ मेरी नन्ही
परी आंखों की चमक तू, मेरे दिल की धड़कन तू है, मेरी हर खुशी तू। सो जा मेरी नन्ही परी आंखों की चमक तू, मेरे दिल की धड़कन तू है, मेरी हर खुशी तू। बेबी लक्ष्मी सबसे प्यारी है तू, तुम सा कोई प्यारा ना होगा, सबकी रानी है तू। बेबी लक्ष्मी नींद में मुस्काती है, लगता है जैसे सपनों में परियों से मिल आती है। बेबी लक्ष्मी नींद में मुस्काती है, लगता है जैसे सपनों में परियों से मिलाती है। कभी कभी तो ऐसा होता है कि नींद में वो कुछ बोलने लगती है, कभी सोई रहती है, कभी ऐसा लगता है कि वो जग रही है। समझना मुश्किल होता है कि क्या वो सो रही है या जग रही है। कभी ताली बजाती है, कभी खिलौने से खेलती है, कभी कभी तो छोटी छोटी बातों पर ही हंस देती है। कभी ताली बजाती है, कभी खिलौने से खेलती है, कभी कभी तो छोटी छोटी बातों पर ही हंस देती है। उसकी हंसी की आवाज जैसे मीठा गाना, जिसे सुनकर हर दिल चाहे बस उसको ही पाना। उसकी हंसी की आवाज जैसे मीठा गाना, जिसे सुनकर हर दिल चाहे बस उसको ही पाना। बेबी लक्ष्मी नन्ही सी मुस्कान, उसकी खुशबू से महके पूरा घर आंगन। बेबी लक्ष्मी नन्ही सी मुस्कान, उसकी खुशबू से महके पूरा घर द्वार। धीरे धीरे बढ़ेगी वह, सीखेगी हर बात, धीरे धीरे बढ़ेगी वह, सीखेगी हर बात। चलना दौड़ना हंसना गाना सब होगा उसके साथ। धीरे धीरे बढ़ेगी वह, सीखेगी हर बात। चलना दौड़ना हंसना गाना सब होगा उसके साथ। कितना सुंदर वो पल होगा जिसका है इंतजार। मेरी बेटी एक दिन बनेगी सपनों का संसार, जिसमें मुझको गर्व होगा कि मैं इसकी हूँ माँ। इतना नाम रोशन करेगी, मुझे होगा उस पे अभिमान। बेबी लक्ष्मी मेरी हो तुम जान, सबसे प्यारी राज दुलारी, तुम सा कोई यहाँ क्या। तुमको पाके हर सब कुछ पाया और न कुछ चाहिए, तुमने हमको जीने का मकसद दे दा और क्या चाहिए। एक नन्ही सी परी है घर को सबसे प्यारी, उसका नाम है लक्ष्मी, मुस्कान उसकी न्यारी। एक नन्ही सी परी है घर की सबसे प्यारी, उसका नाम है लक्ष्मी, मुस्कान उसकी न्यारी। छोटे छोटे हाथ है उसके, छोटे छोटे उंगलियां, चलती है तो लगता जैसे बजती हो घंटियां। छोटे छोटे हाथ है उसके, छोटी छोटी उंगलियां, चलती है तो लगता जैसे बजती हो घंटियां। बेबी लक्ष्मी सबकी आंखों का तारा, घर में आई खुशियां लेकर जैसे चमकता सितारा। बेबी लक्ष्मी सबकी आंखों का तारा, घर में आई खुशियां लेकर जैसे चमकता सितारा। जब वो हंसती खिलखिलाकर मन भी हंसने लगता है, उसकी मीठी बोली सुनकर दिल भी खिलने लगता है। जब वो हंसती खिलखिलाकर मन भी हंसने लगता है, उसकी मीठी बोली सुनकर दिल भी खिलने लगता है।
बेबी लक्ष्मी प्यारी प्यारी सी गुड़िया, उसके आने से घर में खुशियों की आई झोली भरिया। बेबी लक्ष्मी प्यारी प्यारी सी गुड़िया, उसके आने से घर में खुशियों की आई झोली भरिया। सुबह उठे तो सूरज बोले कहाँ है मेरी दोस्त, पंछी गाकर पूछे उससे आज कहाँ है पोस्ट। सुबह उठे तो सूरज बोले कहाँ है मेरी दोस्त, पंछी गाकर पूछे उससे आज कहाँ है पोस्ट। चिड़िया बोले चू चू करके आओ खेले साथ, तितली कहे रंगों वाली दुनिया चलो दिखाऊं आज। चिड़िया बोले चू चू करके आओ खेले साथ, तितली कहे रंगों वाली दुनिया चलो दिखाऊं आज। बेबी लक्ष्मी हंसकर बोले मैं तो अभी नन्ही हूँ, लेकिन उसकी आंखों में सपनों की दुनिया गहरी है। बेबी लक्ष्मी हंसकर बोले मैं तो अभी नन्ही हूँ, लेकिन उसकी आंखों में सपने की दुनिया गहरी है। बेबी लक्ष्मी सबकी प्यारी रानी, माँ की आंखों का सपना पापा की मुस्कानी। बेबी लक्ष्मी सबकी प्यारी रानी, माँ की आंखों का सपना पापा की मुस्कानी। माँ जब उसको गोद में लेकर धीरे धीरे झुलाती है, लोरी गाकर मीठी मीठी नींद उसे सुलाती है। माँ जब उसको गोद में लेकर धीरे धीरे झुलाती है, लोरी गाकर मीठी मीठी नींद उसे सुलाती है। सो जाओ मेरी नन्ही परी आंखों की चमक तू, मेरे दिल की धड़कन तू है मेरी हर खुशी तू। सो जा मेरी नन्ही परी आंखों की चमक तू, मेरे दिल की धड़कन तू है मेरी हर खुशी तू। बेबी लक्ष्मी सबसे प्यारी है तू, तुम सा कोई प्यारा ना होगा सबकी रानी है तू। बेबी लक्ष्मी नींद में मुस्काती है, लगता है जैसे सपनों में परियों से मिल आती है। बेबी लक्ष्मी नींद में मुस्काती है, लगता है जैसे सपनों में परियों से मिलाती है। कभी कभी तो ऐसा होता है कि नींद में वो कुछ बोलने लगती है, कभी सोई रहती है, कभी ऐसा लगता है कि वो जग रही है। समझना मुश्किल होता है कि क्या वो सो रही है या जग रही है। कभी ताली बजाती है, कभी खिलौने से खेलती है, कभी कभी तो छोटी छोटी बातों पर ही हंस देती है। कभी ताली बजाती है, कभी खिलौने से खेलती है, कभी कभी तो छोटी छोटी बातों पर ही हंस देती है। उसकी हंसी की आवाज जैसे मीठा गाना, जिसे सुनकर हर दिल चाहे बस उसको ही पाना। उसकी हंसी की आवाज जैसे मीठा गाना, जिसे सुनकर हर दिल चाहे बस उसको ही पाना। बेबी लक्ष्मी नन्ही सी मुस्कान, उसकी खुशबू से महके पूरा घर आंगन। बेबी लक्ष्मी नन्ही सी मुस्कान, उसकी खुशबू से महके पूरा घर द्वार। धीरे धीरे बढ़ेगी वह सीखेगी हर बात, धीरे धीरे बढ़ेगी वह सीखेगी हर बात। चलना दौड़ना हंसना गाना सब होगा उसके साथ। धीरे धीरे बढ़ेगी वह सीखेगी हर बात, चलना दौड़ना हंसना गाना सब होगा उसके साथ।
कितना सुंदर वो पल होगा जिसका है इंतजार। मेरी बेटी एक दिन बनेगी सपनों का संसार, जिसमें मुझको गर्व होगा कि मैं इसकी हूँ माँ। इतना नाम रोशन करेगी, मुझे होगा उस पे अभिमान। बेबी लक्ष्मी मेरी हो तुम जान, सबसे प्यारी राज दुलारी, तुम सा कोई यहाँ क्या। तुमको पाके हर सब कुछ पाया और न कुछ चाहिए। तुमने हमको जीने का मकसद दे दा और क्या चाहिए। एक नन्ही सी परी है घर को सबसे प्यारी, उसका नाम है लक्ष्मी, मुस्कान उसकी न्यारी। एक नन्ही सी परी है घर की सबसे प्यारी, उसका नाम है लक्ष्मी, मुस्कान उसकी न्यारी। छोटे छोटे हाथ है उसके, छोटे छोटे उंगलियां, चलती है तो लगता जैसे बजती हो घंटियां। छोटे छोटे हाथ हैं उसके, छोटी छोटी उंगलियां, चलती है तो लगता जैसे बजती हो घंटियां। बेबी लक्ष्मी सबकी आंखों का तारा, घर में आई खुशियां लेकर जैसे चमकता सितारा। बेबी लक्ष्मी सबकी आंखों का तारा, घर में आई खुशियां लेकर जैसे चमकता सितारा। जब वो हंसती खिलखिलाकर मन भी हंसने लगता है, उसकी मीठी बोली सुनकर दिल भी खिलने लगता है। जब वो हंसती खिलखिलाकर मन भी हंसने लगता है, उसकी मीठी बोली सुनकर दिल भी खिलने लगता है। बेबी लक्ष्मी प्यारी प्यारी सी गुड़िया, उसके आने से घर में खुशियों की आई झोली भरिया। बेबी लक्ष्मी प्यारी प्यारी सी गुड़िया, उसके आने से घर में खुशियों की आई झोली भरिया। सुबह उठे तो सूरज बोले कहाँ है मेरी दोस्त, पंछी गाकर पूछे उससे आज कहाँ है पोस्ट। सुबह उठे तो सूरज बोले कहाँ है मेरी दोस्त, पंछी गाकर पूछे उससे आज कहाँ है पोस्ट। चिड़िया बोले चू चू करके आओ खेले साथ, तितली कहे रंगों वाली दुनिया चलो दिखाऊं आज। चिड़िया बोले चू चू करके आओ खेले साथ, तितली कहे रंगों वाली दुनिया चलो दिखाऊं आज। बेबी लक्ष्मी हंसकर बोले मैं तो अभी नन्ही हूँ, लेकिन उसकी आंखों में सपनों की दुनिया गहरी है। बेबी लक्ष्मी हंसकर बोले मैं तो अभी नन्ही हूँ, लेकिन उसकी आंखों में सपने की दुनिया गहरी है। बेबी लक्ष्मी सबकी प्यारी रानी, माँ की आंखों का सपना पापा की मुस्कानी। बेबी लक्ष्मी सबकी प्यारी रानी, माँ की आंखों का सपना पापा की मुस्कानी। माँ जब उसको गोद में लेकर धीरे धीरे झुलाती है, लोरी गाकर मीठी मीठी नींद उसे सुलाती है। माँ जब उसको गोद में लेकर धीरे धीरे झुलाती है, लोरी गाकर मीठी मीठी नींद उसे सुलाती है। सो जाओ मेरी नन्ही परी, आंखों की चमक तू, मेरे दिल की धड़कन तू है, मेरी हर खुशी तू। सो जा मेरी नन्ही परी, आंखों की चमक तू, मेरे दिल की धड़कन तू है, मेरी हर खुशी तू। बेबी लक्ष्मी सबसे प्यारी है तू, तुम सा कोई प्यारा ना होगा, सबकी रानी है तू।
बेबी लक्ष्मी नींद में मुस्काती है।